हेलो गाइस, टेक नंदू में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं एक चीज़ बता दूं, आप मेरे अगर चैनल पे नए हैं तो कृपया करके वीडियो के ऊपर एक सब्सक्राइब बटन दे रखा है, इसे दबा दीजिए और एक बेल आइकन आ रही है, इस बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको हम नई नई नोटिफिकेशन देते रहें और नई नई वीडियो के बारे में आपको जानकारियाँ देते रहें। ओके, शुरू करते हैं कि आज का टॉपिक ये है कि हम साउंड इफ़ेक्ट पीछे अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट कैसे डालें। साउंड इफ़ेक्ट डालने के लिए सबसे पहले आपको लेना पड़ेगा एक साउंड इफ़ेक्ट ऐप, जो कि मिलेगा प्ले स्टोर में जाइए और यहाँ डालिए साउंड इफ़ेक्ट ऐप। साउंड इफ़ेक्ट ऐप डालने के बाद आप देखिए बहुत सारे आए हैं और ये 4th नंबर पे आ रहा है। साउंड इफ़ेक्ट को इंस्टॉल कर लीजिए। मैंने पहले से इंस्टॉल कर लिया है, तो मैं इसे खोल लेता हूँ। जो अमित बढ़ाना वगैरह हैं वो सब इसी ऐप को यूज़ करते हैं। अब आपको क्या करना है, साउंड बोर्ड में जाना है। साउंड बोर्ड में जाने के बाद आपको साउंड बोर्ड में जाना है, तो आपको देखिए मैं साउंड सुना देता हूँ। लाफ नोज और ये और दिखाते मैं आपको, और बहुत सारे हैं। बहुत सारे हैं इसमें। वैसे आपको कार हॉर्न दिखा देंगे और बेबी क्राई का और गेम ओवर का करते हैं, गेम का है। बहुत सारे हैं इसमें और ये चेन शो और भी बहुत सारे हैं। सारे मिल जाएंगे, इससे आप साउंड इफेक्ट डाल सकते हो। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। कृपया करके सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए इस वीडियो को, जिससे कि मैं आपको नई नई नोटिफिकेशन देता रहूँ। ओके भाइयों, थैंक यू।